हम बात कर रहे हैं एक ऐसे पक्षी की जो इतना खतरनाक है कि आपके पसंदीदा एक्शन हीरो को भी मात दे सकता है। सही सुना आपने, यह कोई साधारण पक्षी नहीं है। रोडरनर एक तेज, चालाक और पूरी तरह से आकर्षक प्राणी है। आप इसे कार्टून में देखते हैं, लेकिन यकीन मानिए असली रोडरनर उससे भी ज्यादा कूल है। सबसे पहले आइए इसकी स्पीड के बारे में बात करते हैं। रोडरनर 20 मील प्रति घंटा की रफ्तार तक पहुंच सकता है। यह आपकी दादी के किराने की दुकान तक पहुंचने से भी तेज है। माफ करना दादी, ये पक्षी वाकई में गंभीर शिकारी होते हैं। वे कीड़े, छिपकली और यहाँ तक कि सांपों को भी खाते हैं। हाँ, सही सुना आपने, सांप। मैं तो एक बुरिटो का पीछा भी मुश्किल से कर पाता हूँ। सांप का तो सोचना भी मुश्किल है। और ये सिर्फ शिकार ही नहीं करते, बल्कि स्मार्ट तरीके से करते हैं। रोडरनर अपनी स्पीड और चुस्ती का इस्तेमाल करके अपने शिकार को मात देते हैं। वे बड़े शिकारों को पकड़ने के लिए जोड़ी में काम करते हैं।